हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर हरिशंकर आनंद, BHMS होम्योपैथ। मेरे यूट्यूब चैनल को जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लाल बटन का सब्सक्राइब बटन दबा देंगे, बगल में बेल आइकन का बटन दबा देंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। आज मैं चर्चा कर रहा हूँ, आज मैं बताऊँगा खांसी को तुरंत कैसे ठीक किया जाए, जल्द से जल्द खांसी को कैसे आराम मिले होम्योपैथ कफ सिरप द्वारा, इसके बारे में बताऊंगा। होम्योपैथ का बहुत ही प्रचलित, बहुत ही प्रसिद्ध कफसिन कफ सिरप डबल एचएल का बहुत ही जाना माना सिरप है। यह सभी प्रकार के खांसी, नई या पुरानी, सर्दी, श्वास कष्ट, ब्रोंकाइटिस, कुकर खांसी इत्यादि रोगों के लिए विशेष लाभदायक दवा है। इसका सेवन बड़े को 1 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम भोजन लेने के बाद करना चाहिए। छोटे बच्चे को आधा चम्मच दिन भर में 3 बार लगातार 3 से 4 दिन प्रयोग करने से कितना भी खांसी से जूझ रहे हैं, परेशान हैं, समस्या से, हर समय बार बार खांसी आ रहा है, खांसने पर कफ नहीं निकल रहा, गले में दर्द हो रहा, सीने में दर्द हो रहा, जकड़न हो रहा, बकाहट जैसा लग रहा, उसके लिए बहुत ही प्रभावशाली, बहुत इफेक्टिव कफसिन कफ सिरप है। आइए जानते हैं इसका कंपोजिशन क्या है। जस्टिसिया ऐड। जस्टिसिया एलर्जी को बहुत ही जल्द से जल्द आराम करने के लिए बहुत ही शक्तिशाली मेडिसिन है। ओशियम सैट, नाक से सर्दी गिर रहा इत्यादि के लिए बहुत ही प्रभावशाली, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। नक्स भूमिका, कब्ज एसिडिटी दूर करने के लिए बहुत ही शक्तिशाली, बहुत ही प्रभावशाली है। ब्रोनिया एल्ब। ब्रोनिया एल्ब गला घुर घुर कर रहा है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, उसके लिए बहुत ही प्रभावशाली मेडिसिन है। ड्रोसोरा, बार बार खांसी आ रहा है, खांसने में कफ नहीं निकल रहा है, गले में दर्द हो रहा है, उसके लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। जिंजर। जिंजर लंग्स को ठंडा हो जाता है, उसे हीट करने के लिए, उसे शक्ति देने के लिए, अंदर से ताकत देने के लिए बहुत ही प्रभावशाली मेडिसिन है। बेलाडोना, शरीर में बुखार बना हुआ हो, ज्वर बना हुआ हो, जिसके कारण खांसी बना हो, उसके लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। एस्ट्रोमोनियम, सांस लेने में तकलीफ हो रहा हो, बार बार खांसी आ रहा हो, उसके लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। कफसिन कफ सिरप बड़े लोगों का 1 चम्मच दिन भर में 3 बार प्रयोग करने से 3 से 4 दिन में कितना ही पुराना खांसी हो, वायरल इन्फेक्शन खांसी हो या साधारण खांसी हो, किसी भी तरह के खांसी के लिए जल्द से जल्द आराम मिलता है। छोटे बच्चे को आधा चम्मच दिन भर में 3 बार लगातार 3 से 4 दिन देने से खांसी तुरंत से तुरंत आराम मिल जाता है। यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं। सर्वे तंतु निरामया। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।